हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। कुकजीत और फैमिली में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जो वीडियो शेयर करने वाले हैं ये कोई रेसिपी नहीं है। आज हम बहुत ही आपके लिए ज़रूरी वीडियो लेके आए जो बहुत ही आपके लिए खास होगा। तो प्लीज़ वीडियो के साथ बनी रहिएगा। वीडियो को पहले एंड तक ज़रूर देख लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आती रहेगी। तो आज हम चलो आपके साथ शेयर करते हैं एक छोटा सा मशीन जो बहुत ही फ़ायदेकारक है। छोटा सा मशीन है लेकिन उसका बड़ा सा धमाका है, बड़ा सा काम आने वाला है हमें। तो अभी बारिश का मौसम है और ये मशीन सबके घर में होना चाहिए। तो क्या है आपके साथ शेयर कर देते हैं, तो वीडियो के साथ बने। फ्रेंड्स, मैं आपको छोटा सा मशीन दिखा देती हूँ। देखिए, ये है ऑजोमैक्स। बहुत ही छोटू सा मशीन है लेकिन इसके जो फ़ायदे हैं बहुत ही अच्छे हैं। और ये मात्र मिल रहा है 465 रुपीज़ में। इसकी प्राइस भी लिखी हुई है, कस्टमर केयर नंबर भी लिखे हुए। आप अगर कोई जानकारी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, जानकारी कॉल करके पूछ सकते हो। और ये मेडिकल के वहाँ पर इजीली मिल जाता है, आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है, हमें बाहर जाने के लिए खतरा हो सकता है। और ऐसे में अगर आपको खांसी सर्दी हो चुकी है और दवाइयाँ भी काम नहीं आती है, कफ ज़्यादा हो चुका है, तो ये स्टीम आप ज़रूर लीजिए। दवाइयाँ लेनी है, दवाई के साथ साथ ये स्टीम भी ज़रूर लीजिए। ये स्टीमर बहुत ही अच्छा है। देखिए, इसी तरीके से आपको स्टीम देनी है। देखिए, थोड़ा सा मुँह ऊपर रखना है और इसके ऊपर से जो है भाप निकलने लगेगी और इस तरीके से ऊपर से स्टीम देनी है। बहुत ही अच्छा है ये स्टीमर, आप ज़रूर लीजिएगा। बहुत ही कम खर्च में मिलता है, बहुत ही फ़ायदेकारक होता है। और ख़ास करके बच्चे लोगों को जब खांसी सर्दी होती है, कफ जमा होता है, तो रात भर हमें सोने के लिए नहीं देते। ख़ास करके मम्मी पापा को सोने के लिए बच्चे लोग नहीं देते, परेशान करते। तो ये स्टीमर बहुत ही कम खर्च में मिल रहा है, तो आप ज़रूर लीजिएगा। क्योंकि मैं ये इसीलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेकारक है। मेरे घर में मेरे हस्बैंड जब लेके आए तो मैं बहुत खुश हो चुकी थी कि मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ एक वीडियो में शेयर कर दूँगी ताकि आप लोगों को भी जानकारी मिल सके। और अच्छा भी है। देखिए, ये इस तरीके से खोल सकते हैं हम स्टीमर को और इसके अंदर पानी भरने के लिए छोटू सा दिया हुआ है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। तो ये निशानी दी हुई है, इतने तक ही हमें पानी भरना है, इससे ऊपर पानी नहीं आना चाहिए। फ्रेंड्स, अंदर की साइड ही पानी भर लेना है और पानी भरने के बाद इस तरीके से पैक कर देना है। देखिए, मशीन को इस तरीके से स्टीमर को पैक कर देना है और इसी तरीके से स्टीम देनी है। ये प्लग दिया हुआ है इसका, तो इस तरीके से आप इसी तरीके से लगा सकते हो। और बच्चे लोगों को ना दे ये हाथ में, बच्चे लोगों के लिए खतरा हो सकता है। इसके अंदर लिखा भी है, आप देख सकते हो, डेंजर हो सकता है बच्चे लोगों के लिए। तो ये बच्चे लोगों के हाथ में नहीं देना है। आप बड़े लोग ही उनके साथ में जाइए और उनको कर दीजिए क्योंकि अगर बच्चे लोगों को स्टीम देनी है तो बहुत बार बच्चे लोग जिद करते मैं करूँगा, लेकिन बच्चे लोगों के लिए खतरा हो सकता है। तो प्लीज़ बच्चे लोगों के हाथ में ना दें, आप खुद अपने हाथ से करें और उनको स्टीम दें। अगर आप बड़े लोगों को भी स्टीम देना है, खांसी सर्दी है, तो ये बहुत ही फ़ायदेकारक है। अभी कोरोना चल रहा है, ऐसे में हमें खांसी सर्दी हो जाती है तो डर लगता है कहीं हमें कोरोना तो नहीं हो चुका है ना, ऐसा डर लगता है। लेकिन जब आपको थोड़ा सा भी ऐसा असर लग रहा है सांस लेने में या कफ में, तो ये स्टीमर लेके रखिएगा। बहुत ही कम खर्च में मिल रहा है, बिल्कुल भी इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं है। ओनली 465 रुपीज़ में मिल रहा है, तो बहुत ही इजीली आपको मेडिकल के इधर से मिल जाएगा और बहुत ही अच्छा है। इस तरीके से आप स्टीम दे सकते हो, कहीं पर भी इसको रख सकते हो। ऐसा नहीं है कि कोई ख़ास जगह चाहिए इसको, कहीं पर भी आप रख के इसको 5 से 10 मिनट के लिए स्टीम दे सकते हो। और इससे क्या होता है ना, कफ अगर जमा होगा, सांस लेने में तकलीफ़ होती होगी, तो ये स्टीम से आपका जो कफ जमा होता है ना वो एकदम नाक खुल जाएगा और कफ भी छुट्टा हो जाता है। इससे बहुत ही फ़ायदेकारक है, आप इसको ज़रूर लेके रखिएगा। फ्रेंड्स, ये बहुत खास वीडियो था इसीलिए मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, तो आप ज़रूर इसको लेके रखिएगा। और किस तरीके से भाप देनी है वो भी मैं छोटा सा क्लिप आपके साथ शेयर कर देती हूँ, तो आप वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा। और बहुत ही अच्छा है, बहुत ही कम प्राइस में मिल रहा है। और अगर आप मसाज करते हो, फेशियल करते हो, ऑयल की मसाज करनी है या फेशियल करते हो, तो ये तभी भी स्टीमर बहुत काम आता है। बस आपको क्या करना है, कोई भी टॉल हो या कोई भी कॉटन का कपड़ा हो, उसको इस तरीके से चेहरे के ऊपर ढक के बाद में इस तरीके से आप भाप ले सकते हो। लेकिन बच्चों के हाथ में नहीं जाना चाहिए, बच्चों के हाथ में नहीं देना है। और बच्चे लोगों को भी भाप दे सकते हो, स्टीम दे सकते हो, लेकिन बच्चे लोगों के पास आपको उधर खड़े होने चाहिए। और छोटे बच्चे हैं तो आप उनको गोदी में लेके बाद में करवाइएगा। और छोटे अगर थोड़े से बड़े 5-6 साल के हैं तो आप उनके पास में रुकिए, बाद में उनको स्टीम करवाइए। ऐसा नहीं कि आप उनको छोड़ के चले जाए, वो अपने आप कुछ करते रहे और इससे खतरा हो सकता है, करंट भी लग सकता है। तो
आप उनके पास में ज़रूर रुके। ओनली 5 मिनट का ही काम होता है, 5-10 मिनट में बहुत ही फ़ायदा होता है, तो आप ये ज़रूर लेके रखिएगा। कई बार ऐसा होता है ना कि बच्चे लोगों को कफ हो जाता है, रात भर सोने नहीं देते और सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है। ऐसे में ये स्टीमर लेके ज़रूर रखिएगा, बहुत ही काम आता है, बहुत ही फ़ायदेकारक है। जिसके घर में छोटे बच्चे या बड़े बुजुर्ग है जिनको कफ होता है ज़्यादा, निमोनिया का प्रॉब्लम है, तो ऐसे लोगों को ये स्टीमर लेके ज़रूर रख देना चाहिए, क्योंकि अभी बारिश का मौसम है, बाद में ठंडी आएगी और खांसी सर्दी सबको होती है। ऐसा नहीं है कि हमें नहीं होती होगी, सबको होती है और सांस लेने में सबको तकलीफ होती है। ऐसे में ये स्टीमर अगर आपके साथ में होगा तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। और ये स्टीम देने के बाद आपको बहुत ही आराम मिलेगा, आपकी बॉडी में बहुत ही अच्छा लगेगा और पेन भी कम हो जाएगा। तो ये मशीन आप ज़रूर लेके रखिए, फेशियल करेंगे तभी भी काम आ जाएगा, अगर खांसी सर्दी है तो तभी भी काम आ जाएगा। और ख़ास करके बच्चे अगर आपको परेशान कर रहे हैं तो परेशान भी नहीं करेंगे, ये बहुत ही आराम देगा ये मशीन आपके बच्चों को भी। तो ये स्टीमर आप ज़रूर लेके रखिएगा। तो फ्रेंड्स, मैं छोटा सा क्लिप आपको दिखा देती हूँ, आप वीडियो को देखिए ज़रूर। चलो किस तरीके से करना है तो मैं आपको दिखा देती हूँ। आप भूल गई थी, ये वारंटी कार्ड है, देखिए 1 साल तक का, तो ये आपको संभाल के रखना होगा। कभी भी कुछ होता है तो ये अगर आपके पास में रहेगा तो आपका अगर ख़राब हो जाता है मशीन तो आपको दूसरा चेंज भी करके मिल सकता है। तो ये वारंटी कार्ड आप ज़रूर आपके साथ में रखिएगा, बहुत ही फ़ायदेकारक है, बहुत ही काम का है, तो आपके पास ज़रूर रख दीजिएगा। तो चलो किस तरीके से देना है मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, हमने जो स्टीमर लिया हुआ है ना, इसका ये 2 बॉक्स है, हमने 2 मंगाए हुए स्टीमर। मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक बच्चों के लिए और एक बड़ों के लिए। कोई भी चीज़ जो होती है ना वो हमेशा बच्चों के लिए अलग रखनी चाहिए, जो बड़े यूज़ करते हैं वो छोटे बच्चों को नहीं देना चाहिए। तो हमने 2 मंगा लिया है। तो इसके अंदर एक छोटी सी ट्रे आती है, इसी तरीके से देखिए इसके अंदर हमें पानी ऐड करना होता है। तो आधा ग्लास हमने पानी ऐड कर लिया है और इस तरीके से हम स्टीमर को ऊपर रखेंगे, अच्छे से पैक करेंगे। और अभी इसका जो वायर है इसको हमें प्लग में लगा देना है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, चलो किस तरीके से लगाना है, देखिए इस तरीके से। और आपको लगता है कि करंट वरंट आता है या नहीं, पहली बार चेक करते तो ऐसा डर लगता है ना, तो आप एक हाथ में लकड़ी या बेलन ज़रूर रखिएगा साथ में और चेक करें। अभी आवाज़ आने लगी है, गुर्र ऐसी आवाज़ आने लगी है। और स्टीमर को हमने ऑन कर दिया है, ऑन और ऑफ़ का एक बटन आता है साथ में ही, देखिए इसको हमने ऑन कर दिया है। इस तरीके से लाइटिंग अंदर जलेगी, देखिए येलो कलर में, रेड कलर में दिखाई देती होगी आपको भी शायद। और अभी स्टीमर से ऊपर से थोड़ी थोड़ी भाप आने लगी है, देखिए अभी ऊपर से धुएँ आने लगे थोड़े थोड़े। तो अभी बस हमारी स्टीम रेडी हो चुकी है। इस तरीके से चेक करना है हाथ की सहायता से। और अगर थोड़ा गर्म लग रहा है तो हमारे चेहरे को नीचे रखना है, इसके थोड़ा सा ऊपर रखना है स्टीमर से चेहरा। और आप चाहे तो कॉटन के कपड़े से आपका चेहरा ढक के बाद में स्टीम ले सकते हो, ताकि अच्छे से स्टीम जाएगी, भाप जाएगी आपके मुंह के अंदर और आपके अंदर जो कफ होगा वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा। और सांस लेने में अगर तकलीफ़ होती है तो वो भी ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें चैनल। बाय बाय।